हेलो एवरीवन, वेलकम एंड वेलकम ऑल टू माय चैनल। आज मैं जा रही हूँ अपने बॉम्बे लेओवर पे। फ्लाइट लैंड होते ही हम होटल पहुँचे और होटल में चेक इन किया एंड द होटल वाज वेरी ब्यूटीफुल। फटाफट से चेक इन करके बहुत भूख लग रही थी तो मैं फटाफट से अपने रूम में गई। मैंने सोचा पहले चेंज कर लेती हूँ एंड देन रूम में ऑर्डर कराऊंगी एंड रूम बहुत ही प्रिटी था एंड द बेस्ट पार्ट वाज कि मेरे रूम से बीच व्यू भी था। मैंने फटाफट से फूड ऑर्डर करवाया एंड फिर मैं सो गई। मैं उठी तो फिर डिनर टाइम हो गया था तो मैंने अपने डिनर ऑर्डर किया जो कि बहुत टेस्टी था एंड उसके बाद मैं सो गई। नेक्स्ट डे मैं उठी एंड मैंने रेडी होना स्टार्ट कर दिया। मैंने ब्रेकफास्ट कर लिया था एंड हमें लंच टाइम तक निकलना था सो आई वाज ऑल रेडी एंड हम लोगों ने लंच किया फटाफट। उसके बाद बस निकल गए अपनी फ़्लाइट के लिए। आज हम लोग 3 सेक्टर्स ऑपरेट कर रहे हैं एंड देन उसके बाद हमारा कैलिकट में लेओवर है।